સુરતના સિંગરપુર કોઝવે ખાતે તાપી નદીના કિનારે આ વર્ષે છઠ પૂજા માટે આખરી ઓપ અપાઈ રહ્યો છે બિહાર વિકાસ મંડળ દ્વારા ખાસ આયોજન કરવામાં આવ્યું છે જે તાપી નદીના કિનારે માટીમાંથી નાની નાની ડેરીઓ તૈયાર કરવામાં આવી રહી છે અને ભક્તો માટે મંડપની પણ વ્યવસ્થા ઊભી કરવામાં આવી રહી છે આ વર્ષે અંદાજે પાંત્રીસથી ચાળીસ હજાર લોકો આ પૂજામાં ભાગ લે તેવી શક્યતા છે

તેણે અત્યારે જે પ્રકારે તૈયારી કરી દીધી છે અને આખરી ઓપ આપી દીધો છે છઠ પૂજાનું એક મહત્વ હોય છે અને છઠ પૂજાનું માટે જે મહા પૂજાઓ થતી હોય છે અને તેની તૈયારી છે તે અહીં કોજવે ખાતે કરવામાં આવી છે અને જે પ્રકારે ના દ્રશ્યો એટલે કે સુરતથી પણ લાખો લોકો પોતાને વાતાને છઠ પૂજા માટે ગયા હોય છે ત્યારે અહીંના આગેવાનો સાથે વાત કરીશું શું કહેવું છે તેમનું અને જે રીતે શટ પૂજાને લઈને એક अनोखो ઉત્સાહ હોય છે ત્યારે આપણે આના સમાજના અગ્રણી સાથે સીધી વાત કરેશું ક્યા કહેંગે શટ પૂજા કા જો આપ સુરત મે પૂરી તૈયારી કર રહે કિસ તરહ કા મહત્વ હે ક્યા કહેંગે મે અધ્યક્ષ પ્રભુનાથ પ્રસાદ યાદો बिहार વિકાસ મંડળ યહા પર છટ પૂજા કે જો હે સફાઈ પહેલે શરૂવા હે યહા પર જંગલ થા જંગલ મે મંગલ કરાના બડા આસાન નહીં હોતા હે તો પહેલે જંગલ કા કટિંગ મહાનગરપાલિકા ઓર હમ દોનો মিলકર કે કરવાયા હે ઇસકે બાર યહા શીર્ષકતા બનાયા જા રહા હે डेरिया बनाई जा रही है बेदी कहा जाता है तीन रूप दिया जाता है हमारे बिहार में तीन प्रकार के लोग होते हैं फिर जो आज जो है नहाए खाए के साथ में पूजा शुरू हुआ है कुछ महिलाएं यहाँ पर आई हुई है जो सिंदूर लगाई है नदी में नहाना नदी में ब्रश करना कुला गलाली करना और स्नान करना यहाँ का महत्व है तो यहाँ पर सरकार द्वारा मंडप और स्टेज की भी व्यवस्था किया गया है लाइट भी लग रहा है फायर ब्रिगेड के जवान भी यहाँ पर निरक्षा कर गए हैं पुलिस के उच्च अधिकारियों यहाँ एस सी पी अहिर साहेब और पीआई चौधरी साहब यहाँ पर तीन दिन से दौड़ा में है तो यहाँ सबका कामगिरी बहुत ही प्रशासनीय हो रहा है और समझिए कि साठ टका काम हो गया है चालीस टका काम बाद से बाकी है वो शुरू हो रहा है रंगारंग कार्यक्रम चला है मिट्टी से डेयरी बनाया जाता है सिरसुकटा बनाया जाता है परसों जो छठ पूजा है तो आज मतलब जिस तरह से आयोजन है कल क्या रहेगा और यहाँ पे कितने लोग जो छठ पूजा में शामिल यहाँ से साठ से सत्तर हजार लोग जमा होते हैं लेकिन बिहार में चुनाव है तो पार्टी भी यहाँ पर तो आदेश से काफी लोगों को गांव भेजा गया है कि आप गांव में कीजिए पर चालीस हजार से ऊपर मान लगभग लोग रहेंगे बिल्कुल आ, आ, और क्या कहेंगे जिस तरह से वो एक अलग कोड़ा का भी आप बोलते है कुछ महत्व है आ, किस तरह का इसमें आज जो है कोहरा और लौकी दो चीज का सब्जी बनेगा और उसमें लोग खाएंगे सब्जियां और इसके बाद 24 घंटा का निर्जला उपवास रहेंगे यानी पानी भी नहीं पिया जाता है इसका सबसे बड़ा महत्व है और कल जो है शाम के समय करीबन रात को नौ दस बजे गुड़ होगा नहीं तो गन्ना के रस में का साठी धान का खीर बनेगा और उसके खा करके और बा से छत्तीस घंटा उपवास बा से रहेंगे बिल्कुल अपने महिलाओं साथ बात करूँ कारण के तेन जे रीते सिंदूर एक अलग रीत थी लगाए हुए तेरे क्या कहेंगे आज इस पूरा सिंदूर जो पूरे ऊपर से नाक तक लाए है क्या आज का विशेष महत्व है सुहागिन के ये इस इस सहानी है आसानी है सुहागिन के, तो के।, के लिए नहा खाए के दिन के, के बिल्कुल बिल्कुल, बिल्कुल आ, आप बताए क्या पूरा महत्व रहता है क्या कहेंगे हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्व है हमारा जो व्रत है खरना का है आज आज के दिन बेदी बनाए और बेदी बना के गंगा जी में स्नान किए नहाए खाए आज के नहाए खाए कल से व्रत हम लोग का चालू हो जाएगा छठ पूजा के लिए कितनी हाँ। है आस्था कितनी है? बहुत ज्यादा है।, है हम लोग का हर पूजा से ज्यादा आज का महत्व बहुत, बहुत ज्यादा होता है बिल्कुल आप क्या कहेंगे छठ पूजा का? बहुत इसलिए हम लोग का महत्व मानते हैं छठ पूजा के अपने बच्चे के लिए घर परिवार गाँव सबके लिए मानते है जो भगवान इनको सबको दी करें इसके लिए हम लोग एक बहुत आज महत्ता नदी आदमी नहाए और हम लोग यहाँ पूजा घाट पूजे घाट पूज के अब बनेगा लगुआ के सब्जी और वो कोहरा के और खाएंगे लोग करेंगे कल खरना चौबीस घंटा सहेंगे बाद में रात में जो अपना बनाएंगे रसिया अगर रोटी वैसे पूजा करेंगे

अरविंद राठोड प्रदेश ट्वेंटी फोर सुरत